दोस्तों, चमचमाते हीरे को हासिल करने की ख्वाहिश भला किसको नहीं होगी, लेकिन हीरे बेहद दुर्लभ होते हैं, इसलिए सभी इसे हासिल नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हो हमारे सौर मंडल में दो ऐसे ग्रह हैं जहां हीरे की बारिश होती है। उन ग्रहों का नाम सैटर्न और जुपिटर है। ये दोनों ऐसे ग्रह हैं जहां हीरे की बारिश होती है, क्योंकि यहाँ के वातावरण में सबसे ज़्यादा कार्बन गैस मौजूद है। मौसम के बदलाव से जब इन कार्बन गैसों पर बिजली गिरती है तो ये ग्रेफाइट में बदल जाते हैं, जिसके बाद वायुमंडल के दबाव की वजह से ये हीरे में बदल जाते हैं।